Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. माता जी क्या परेशानी थी आपको? खांसी आती थी और हाथ पैरों में कमर में दर्द था। ये परेशानी आपको कब से थी? साल 2 साल से आपको खांसी की समस्या थी और हाथ पैरों में तो काफी दिनों से दिक्कत थी। आपको क्या परेशानी थी? वो आपने इसकी दवा करवाई? कहाँ से इलाज कराया आपने? झीझक से करवाया इलाज। क्या फायदा हुआ इलाज का? अच्छा, दवाई खाती 10-15 दिन ठीक रही, फिर वैसी दिक्कत। अच्छा, तो आप ये बताइए माता जी, आपने कितना पैसा खर्च कर दिया होगा? 10-20 हज़ार तो हो ही गया होगा। जो कुछ हो गया वो कोई पता नहीं है। आज यहाँ आते हुए कितने दिन हो गए? 10 दिन। तो आपको 10 दिन में कितना फायदा मिला ये बताइए। पूरा फायदा? खांसी भी नहीं आ रही, दर्द भी खत्म हो गया, मतलब 100 में से 90% आप फायदा आया 10 दिन में। माता जी को 100 में से 90% फायदा 10 दिन में मिला। एक बार माता जी के लिए जोरदार ताली। और माता जी आप लोग ये बताइए कि आप सभी लोगों से क्या कहना चाहती हैं? हाँ, मशीन नुकसान तो नहीं करेगी, फायदा करती है। आपको कोई अच्छा दवा खाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ी? बगैर दवाई बगैर इंजेक्शन के ठीक हो गई। चलिए, अच्छी बात है। एक बार ताली बजाइए फिर से।